फ्रेंड्स, इको के अंदर एक कॉमन प्रॉब्लम है कि गाड़ी के अंदर जब भी कुछ काम करवाया जाता है या कुछ कभी गाड़ी हीट हो जाती है तो गाड़ी पिकअप छोड़ देती है और गाड़ी चलती है स्मूथनेस, खड़ी गाड़ी मालूम नहीं रहता है, लेकिन जब चलाते हैं सेकंड थर्ड गियर में डालते हैं हम तो पटाखे फोड़ती है या पिकअप नहीं लेती है या झटके मारती है। तो मैं पूरा वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन ट्रायल लेके आया हूँ और उसका निकाल दिया है मैंने, जो सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। तो फ्रेंड्स, इस गाड़ी के अंदर आप देख सकते हो मैंने कोयल निकालने के लिए ट्राई किया हुआ है। तो अब जैसे ही कोयल निकालता हूँ मैं, आप देख सकते हो यहाँ ऑयल कितना है, ये पूरा ऑयल है। तो स्पार्क प्लग पे जो ऑयल आ जाता है फ्रेंड्स, इसकी वजह से गाड़ी कभी पिकअप नहीं लेती है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर ऑयल आ चुका है स्पार्क प्लग पर। ये कोयल पूरा ऑयल वाला हो गया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे स्पार्किंग अच्छी तरीके से नहीं होता है, तो गाड़ी 3 पिस्टन पे चलती है और ये प्रॉब्लम आता है कॉमन हर कोई गाड़ी के अंदर। जब इसका टेपेट कवर खुल जाता है, गाड़ी हीट हो जाती है, तब उसका जो रिंग होता है टेपेट पैकिंग वाला, वो सही तरीके से पैकिंग नहीं होता है, तो स्पार्क प्लग पे ऑयल आ जाता है फ्रेंड्स। तो जब भी आपके साथ भी ऐसा हो तो आप एक बार चेक कर सकते हो कि जो अब टेपेट कवर पैकिंग है उसका यहाँ पे एक रिंग रहता है 4 पिस्टन, चार प्लग पर, और वो रिंग हार्ड हो जाता है, गर्म हो जाता है या सही तरीके से बैठता नहीं है, तो स्पार्क प्लग पे ऑयल आ जाता है। तो 1 2 3 पे कंप्लीट है, 4 नंबर पे ऑयल आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये एक इन्फॉर्मेशन वीडियो था फ्रेंड्स। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑयल है, स्पार्क प्लग मैंने निकाल लिया है। और जो स्पार्क प्लग की कंडीशन है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो एकदम ब्लैक है। ये फायर ही नहीं हो रहा है स्पार्क प्लग, इसकी वजह से ये ब्लैक हो चुका है, वरना एकदम वाइट निकलना चाहिए। मैं पास वाला भी खोल के आपको दिखाता हूँ। ये पूरी तरीके से ब्लैक हो चुका है, यानी कि 4th नंबर के पिस्टन पे फायर ही नहीं हो रहा है बढ़िया तरीके से।